फ्रंट पे जी जी। मैं रावलपिंडी से बिलोंग करता हूँ और मैं यहाँ पे तकरीबन पिछले 2 साल से ट्रैश कलेक्टिंग और रिपेयरिंग का काम कर रहा हूँ। अच्छा, कि हर वीक बेस पे करते हैं मैं या आजकल तो रेगुलर आ रहा हूँ, बस दो डेली? तीन दिन ऑफ हुआ है बारिश की वजह से, हाँ, डेली आ रहा हूँ। ये इंस्पिरेशन आपको मिली कैसे? मैंने पहले किसी को देखा था यहाँ पे ट्रैश कलेक्ट करते हुए, हाँ हाँ शुरू में जब मैं आया था लास्ट ईयर, तकरीबन मई जून की बात है। हाँ। उसके बाद फिर मैंने ट्रैश कलेक्टिंग का काम शुरू किया। अच्छा। फिर उसके बाद मैंने सोचा यहाँ पे कुछ बोर्ड्स की हाँ, ज़रूरत है, सही। गाइड बोर्ड्स की। हाँ एक ये सामने लगा हुआ है, हाँ ये ऊपर वाला टुवर्ड्स ट्रेल 3 वाला, हाँ। अभी ये आपने लगाया? हाँ अच्छा, खुद वेरी से गुड। मैं बनाता हूँ, खुद से पेंट वगैरह तो करता हूँ इसको खुद कोई से। आपको पे करता है? नहीं, कोई भी नहीं अपनी करता, पॉकेट से करता वॉलंटियरली। है? क्यों ऐसा क्यों करते हैं? लोगों की सहूलत के लिए कर, तो आपको क्या मिलता है? मुझे खुशी मिलती है कि खुशी चलें मिलती है। किसी का कुछ अच्छा हो जाएगा, कुछ भला हो वेरी जाएगा, गुड, लोगों वेरी के लिए गुड, आसानी हो जाएगी। वेरी गुड। ऊपर गाइड बोर्ड्स की कुछ ज़रूरत थी, हाँ फिर रिपेयरिंग की बहुत सारी जगहों में ज़रूरत पड़ती है। हाँ पहला स्टेप आपको ये नज़र आ रहा होगा, डबल स्टेप है, ये पहले सिंगल था। हाँ ये जो ऊपर वाला हाँ हाँ, है हाँ। ये भी लास्ट वीक बनाया है, 8-9 दिन हुए हैं। अच्छा। फिर इससे ऊपर जगह जगह पे आपको कुछ नज़र आ जाएंगे जो ताज़ा बने हुए हैं, हाँ, अच्छा, वेरी गुड। तो वो मैं साथ साथ करता रहूँ, क्योंकि काफ़ी सारे हैं जो इतनी इतनी हाइट है, इतनी हाइट है, हाँ, तो ओल्ड एज जो लोग आते हैं यहाँ पे उनके लिए मसला होता तो ये टूल्स ये इसी पर्पज के लिए इस्तेमाल करते हैं, दोनों टूल्स? शो करो इधर। है ये इसके। अच्छा अच्छा, दूर और भी हैं आपके पास? नहीं नहीं, ये अच्छा, दो ये होते दो हैं, एक टूल। आध और होता है, वो आज मैं नहीं लेके आया क्योंकि बारिश थी, अच्छा और बारिश में रिपेयरिंग करनी होती नहीं है, अच्छा, वेरी तो गुड। कीचड़ इतना तो होता है। वीक में कितने आवर्स आप स्पेंड कर लेते हैं? इतना टाइम स्पेंड करता हूँ हम्म, वीक में, अगर तो बारिश वगैरह ना हो तो फिर मैं रोज़ ही आ रहा हूँ वो, तकरीबन, अच्छा। सैटरडे संडे के अलावा वीक डेज ओके में भी आ रहा हूँ। ओके ओके। तो बाकी डिपेंड करता है कि कितना काम है, अमूमन एक स्टेप में 1.5-2 घंटे 2.5 घंटे लग जाते हैं आराम से। राइट। तो फिर जब इस तरह का कोई हो कॉम्प्लिकेटेड किस्म का, तो फिर मैं ये है कि सिर्फ एक स्टेप बनाता हूँ। अभी ये आप ये कर्व देखेंगे ना, यहाँ पे एक स्टेप बनाया था, हाँ हाँ हाँ। उसको 2.5 घंटे लगे थे उस दिन, ओके ओके, हाँ वो एक ही स्टेप बहुत था वो। कॉम्प्लिकेटेड था पहले। बिल्कुल ये अच्छा, वाला, हाँ ये हाँ, मैं कोने पे समझ आपको पत्थर वो नज़र आ रहा है बिल्कुल बड़ा सा, बिल्कुल यहाँ पे बिल्कुल, हाँ बनाया था हाँ वो। हाँ। अच्छा, ये आपने बनाया ये था? बारिश से पहले अच्छा, बनाया वेरी था, गुड, बारिश से एक दिन पहले बनाया वेरी था। गुड, वेरी गुड, तो वेरी वो गुड। फिर ये है कि बारिश होगी, चलो ज़रा अच्छा हो गया, बैठ गया। फिर बारिश जिस दिन हुई है, पहले दिन स्टार्ट हुई है, वो वाटरफॉल से पहले आपने देखा हाँ होगा, हाँ अभी वो प्रॉपर स्टेप बन गए हुए हाँ हैं। हाँ हाँ। तो अभी मैं जाऊंगा वहाँ पे, देखूंगा क्या सिचुएशन है, क्योंकि उसी दिन बारिश हो गई थी शायद, अच्छा, जब मैं नीचे आ रहा था। सही सही सही। तो उस पर शायद अभी मिट्टी की ज़रूरत पड़ेगी, हाँ हाँ लेकिन होपफुली अभी वो कुछ स्टेबल होगा, क्योंकि पहले 4 मरतबा वो बनाया है। लोग यहाँ पे जॉगिंग करते हुए आते हैं तो वो फिर ख़राब हो जाता है, हाँ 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 हाँ, करेक्ट करेक्ट ख़ास तौर पे जब आपने करेक्ट फ्रेश बनाया हुआ हो ना, करेक्ट नया करेक्ट। बनाया तो हुआ। कोई लोग आपको सपोर्ट करने के लिए कभी आते हैं? अभी तक तो कोई नहीं कोई आया। नहीं है सपोर्ट करने के लिए? मैं असल में ज़्यादा अनाउंस नहीं करता, मैं अच्छा, पेज ओके। चला रहा हूँ अपना इस पे फेसबुक पे। फेसबुक पे? अच्छा, हाँ, कौन सा पेज है आपका? ये ट्रेल ट्रैक पीके के नाम से ना, ट्रेल ट्रैक पीके? पीके हाँ। ये उसमें भी फेसबुक आपको पे? वो नज़र अच्छा, आएगा, नीचे नाम लिखा ये होगा डॉक्टर साहब उसमें। ये भी दिखा दें इनका ना, ये नीचे इनका जो फेसबुक पेज है इनका। अच्छा, वेरी गुड, वेरी। इसको तो वो प्रोजेक्ट नीचे करना लिखा चाहिए है। ताकि लोगों को पता चले कि भाई समबडी इज डूइंग अभी वंडरफुल मैं वर्क वो हियर। वॉलंटियर कार्ड दे दिया उन्होंने, वाइल्ड लाइफ वालों ने, अच्छा, तो अब ज़्यादा आसानी हो गया, सहूलत हो गया। इवन पहले लोगों को मना नहीं कर सकते थे, तो अब मना भी कर सकते हैं। लोग स्मोकिंग करते हैं, ट्रैश फेंकते हैं, या ये इस तरह की कोई, स्मोकिंग टैग लगा हुआ था ये वहाँ नीचे पे दोनों महफिल मेरे हाथ नीचे? के लगे हुए हैं, अच्छा, आपके रखे हुए थे? ये बिल्कुल पॉइंट है। अच्छा अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड, और वेरी गुड। ऊपर भी 1-2 मिलेंगे, आज एक और मैं लेके आया था, लेकिन ऊपर मैं जा नहीं सकता, वो उधर व्यू पॉइंट पे लगाना है, अच्छा, क्योंकि अक्सर लोगों को मनाल की डायरेक्शन नहीं पता चलती। सही, वो मैंने पहले एक लगाया था, किसी ने उतार दिया, अभी अच्छा, दोबारा बना के लाया हूँ। वेरी गुड, वेरी गुड। वो भी वो नीचे वो स्टाफ को दे के आया हूँ। अच्छा, वेरी गुड, वेरी गुड। तो तो नेक्स्ट हाइकर्स टाइम हाइकर्स को आप कोई पैगाम देंगे? आप कोई ऐसा मैसेज जो आप समझते हैं हाइकर जो आपकी वर्क को सपोर्ट करे? जो रेगुलर जो लोग आते हैं, मेरे ख्याल से उनको मैसेज देने की इतनी ज़रूरत नहीं है। हाँ, वो उनको ज़रूरत है कि वो आगे कन्वे करें, क्योंकि करेक्ट, उनको पता है कि यार यहाँ पे सफाई होनी हाँ चाहिए, यहाँ पे स्मोकिंग नहीं होनी चाहिए, हाँ क्या क्या चीज़ें हैं उनको हाँ, पता है। सही और रेगुलर जो आते हैं सही वो वैसे ही उनको पता चल जाता है। सही, जब ये चीज़ ये जगह अट्रैक्ट करती है जिस बंदे को करेक्ट ना, जो नेचर करेक्ट, लेवल हाँ हाँ, लवर लोग हैं, वेरी गुड, तो वेरी गुड, बस उनको थोड़ा सा आगे करेक्ट लोगों को कन्वे करना करेक्ट चाहिए, करेक्ट। दूसरे को। जो रेगुलर है, मैंने उनको देखा भी है, वो लोग अगर किसी को देखते हैं स्मोकिंग करते हुए, वो लाजमी हम हाँ मना हाँ, करते सही हैं। सही सही, लेकिन हमारा इस वक्त जो सबसे बड़ा इशू ये है कि कॉलेज यूनिवर्सिटी के लोग सबसे ज़्यादा उनको अवेयरनेस की ज़रूरत है, राइट। और सबसे ज़्यादा कचरा वो फेंकते हैं।
स्मोकिंग वो लोग करते हैं। अच्छा ये जुमला रिपीट करो। और ये ऐसे इस ऐसे तरह क्यों है कि कॉलेज के या कॉलेजेस के या यूनिवर्सिटीज़ के जो स्टूडेंट्स हैं वो कैसे क्यों करते अवेयरनेस नहीं है उनको, एजुकेशन है हैं? अवेयरनेस हालांकि नहीं दे आर मोर एजुकेटेड पीपल। है सर। एजुकेशन और अवेयरनेस को मैं अलग अलग काउंट करता ठीक हो गया, ठीक हो हूँ। गया। उसकी वजह ये है कि अवेयरनेस जो है आपको घर से भी मिलती सही है सही, बिल्कुल सही। और कॉलेज स्कूल से ही अपनी जो अभी जो भी आपका मदरसा है वहाँ से वेरी मिलती है। गुड, वेरी गुड। लेकिन स्कूल से आपको जो आजकल है, जो हमारा कल्चर बना हुआ है, जो उसमें सिर्फ एजुकेशन दी जाती है, अवेयरनेस को नहीं दी जाती। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। यहाँ पे 4-5 दिन पहले मेरा बल्कि झगड़ा हुआ था। यहाँ पे मैं स्मोकिंग से मना करता, नीचे ये पॉइंट पे लड़के बैठे हुए थे 3-4। हाँ हाँ, तो वो उल्टा मुझे धमकियाँ दे रहे कि मैं फलाने डिपार्टमेंट से हूँ, मैं फलाने से हूँ, तुम्हारी क्या डेसिग्नेशन है, तुम कौन हो, तुम्हारी क्या औकात है। तो मैंने कहा यार एक तो तुम गलत काम कर रहे हो, ऊपर से डिफेंड कर रहे हो। सही। उसको मैंने तुम्हें रिक्वेस्ट किया 4 मरतबा, मैंने उससे रिक्वेस्ट की, फिर मैंने उसकी वीडियो बनाई, अच्छा, वेरी गुड। वीडियो भी बनाई और पिक्चर भी ली। वायरल इसलिए नहीं की कि वो फिर नीचे जाके वो सेटल हो गया था मामला। राइट, अच्छा। स्टाफ वाले क्योंकि सारे अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, प्लस तो उसको फिर बुला के उन्होंने कहा कि यार ये भी हमारा बंदा है और तुम गलत काम कर रहे हो, इससे मत करो। करेक्ट करेक्ट। नहीं, ये तो वैसे हाईलाइट करना चाहिए क्योंकि जो पब्लिक प्लेसेस के ऊपर स्मोकिंग वैसे ही कानून तौर पर जुर्म है। और वैसे वो तो वो बाहर भी लगा हुआ है बोर्ड, इतना बड़े 2 बोर्ड लगे हुए हैं, एक तो पार्किंग में लगा हुआ है और अंदर चेक पॉइंट जहाँ पे है करेक्ट आपकी चेकिंग वगैरह करते हैं, वहाँ पे भी इतना बड़ा बोर्ड लगा है। लेकिन बात मैं आपको इसलिए कर रहा हूँ ना, ये प्रूफ करती है कि कॉलेज यूनिवर्सिटी के लोग सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं। राइट राइट। इसके खिलाफ कैंपेन चलानी चाहिए, लोगों को बताना चाहिए यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर। जो ये WHO का एक मेरे ख्याल प्रोजेक्ट भी गालबन चल रहा है, एंटी स्मोकिंग कैंपेन चला रहे हैं, तो उनको मेरे ख्याल है कि रिक्वेस्ट करनी चाहिए ताकि वो कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ में जाएं और जाके लोगों को बताएं कि जो है ना इस किस्म की जो एक्टिविटीज़ हैं या एटीट्यूड्स हैं उनसे परहेज़ करें थोड़ा सा। बिल्कुल बिल्कुल। अब मैं अपना जितनी भी पोस्ट करता हूँ उनमें यूजुअली मैं मेंशन करता हूँ कि भाई प्लीज़ कीप द ट्रेल क्लीन। और ये मैं पोस्टर लगाने का मकसद ये था कि हर एक को तो आप बता नहीं सकते, बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक है सही, ना। कुछ लोग पढ़ के सीख लेते हैं, कुछ लोग पढ़ के समझा के भी नहीं सीखते। बिल्कुल ठीक है। बस ये मसला हमारे हम लोगों के साथ। वंडरफुल, इम्प्रेसिव वर्क, थैंक यू सर, रियली अप्रिशिएट करते हैं आपके वर्क को। थैंक यू सर, कंग्रेचुलेशंस, प्लीज़ कीप इट अप। थैंक यू। थैंक यू सो मच। आप ये कहाँ पे